हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे नए टॉपिक पर। इस वीडियो में हम सीखेंगे कूलर की वायरिंग कैसे करते हैं। हम कूलर की वायरिंग सीखेंगे, ना कि मोटर की वायरिंग सीखेंगे। हम ओनली कूलर की वायरिंग सीखेंगे, कूलर की वायरिंग कैसे की जाती है। इस और कूलर की वायरिंग में हम सिंगल स्पीड कूलर की वायरिंग सीखेंगे, इसके बाद डबल स्पीड कूलर की वायरिंग सीखेंगे, उसके बाद हम ट्रिपल स्पीड जो 3 स्पीड कूलर होता है, हाई मीडियम लो, उसकी वायरिंग हम सीखेंगे। सबसे पहले हम डायग्राम में समझेंगे, इसके बाद हम प्रैक्टिकल करेंगे इस कूलर की वायरिंग में। इस कूलर में देख सकते हैं आप, इसकी वायरिंग हम करके लाइव दिखाएंगे आपको डायग्राम के बाद। फिर डायग्राम में समझते हैं, इसके बाद हम लाइव प्रैक्टिकल करके दिखाएंगे आपको। तो चलिए हम आते हैं फिर से डायग्राम पे। तो सबसे पहले हम सिंगल स्पीड कूलर की वायरिंग करेंगे, रूम कूलर जिसको बोलते हैं, जो गर्मियों में लगा रहता है हमारे घरों में। तो सबसे पहले हम वायरिंग करना स्टार्ट करते हैं। ये हमारे जो कूलर में लगा होता है, इंडिकेटर लगा होता है, एक स्विच लगा होता है। ये हमारे रोटरी स्विच होते हैं जिसमें हम कंट्रोल करते हैं, जो कुछ इस प्रकार दिखते हैं। इसमें लिखा होता है, ये स्विंग होता है जो मोटर का होता है, पंप का है, ये फैन का है, हाई मीडियम लो का। ये हम इसको हम कंट्रोल स्विच भी कर सकते हैं। इसका नाम है रोटरी स्विच, इसको बोलते हैं रोटरी स्विच, जिससे घूमता है, इसलिए इसका नाम रोटरी स्विच है। तो चलिए हम इसकी वायरिंग करते हैं अब। तो सबसे पहले हम न्यूट्रल की वायरिंग करेंगे। ये हमारा मेन सप्लाई है, जो लीड दिया होता है इससे, ये थ्री पिन से मेन सप्लाई के लिए जाता है ये वायर। तो ये हमारा मेन सप्लाई के लिए वायर है। तो चलिए हम पहले न्यूट्रल की वायरिंग करेंगे सिंगल स्पीड रूम कूलर में। तो न्यूट्रल हम इंडिकेटर के पॉइंट में देंगे। उसके बाद ये फैन मोटर है हमारा, तो फैन मोटर के कॉमन में दे देंगे हम, जो सी लिखा है इस वाले टर्मिनल में। और न्यूट्रल हम, जो हमारे पास 3 मोटर होते हैं, पंप मोटर, स्विंग मोटर, फैन मोटर। तो फैन मोटर हमने दे दिया है न्यूट्रल को। अब हम देंगे पंप मोटर में। तो वहीं से न्यूट्रल के वायर को उठाएंगे, तो हम यहाँ ले जाएंगे पंप मोटर में कनेक्ट कर देंगे। अब पंप मोटर से हम ले जाके स्विंग मोटर में कनेक्ट कर देंगे। स्विंग मोटर क्या होता है कि जो हवा की डायरेक्शन को चेंज करता है, जो ग्रिल में लगा होता है, जो ग्रिल अप डाउन नीचे उधर साइड करता है, इसलिए। तो हमारा पंप मोटर पता ही आपको पानी के लिए होता है, और फैन मोटर पंखे को घुमाने के लिए। तो हमारा कॉमन मतलब न्यूट्रल का तार होता है। कॉमन और न्यूट्रल दोनों एक ही हैं। आर का मतलब रनिंग होता है, और एस का मतलब स्टार्टिंग होता है, ऐसे हमने लिख दिया है। ये हमारा कैपेसिटर है। तो कैपेसिटर का हम एक पॉइंट स्टार्टिंग में कनेक्ट कर देंगे, और एक पॉइंट हम रनिंग में कनेक्ट कर देंगे। और कुछ ये हमारा जो कैपेसिटर होता है 4 से 6 MFD का होता है, और 4 से 40 वोल्ट पर चलता है, और स्टार्टिंग जो है 220 वोल्ट पर। तो ये हमारी न्यूट्रल की वायरिंग लगभग कंप्लीट हो चुकी है। अब हम करेंगे फेज़ की वायरिंग। हमारी न्यूट्रल की वायरिंग कंप्लीट हो चुकी है। अब हम करेंगे फेज़ की वायरिंग। फेज़ हम पहले डायरेक्ट फेज़ जो हमारा, जो फिर डायरेक्ट इंडिकेटर में देंगे। इंडिकेटर के पास स्विच पिछले पॉइंट में दिया जाए, जो पावर स्विच है हमारा। इसके बाद जो हमारा फेज लिखा है पंप मोटर में, फैन मोटर में, स्विंग मोटर में, तीनों की जगह एक एक हम यहाँ से ले जाकर कनेक्ट कर देंगे इस पॉइंट पर। इसके बाद इस पॉइंट पे, और ये जब फैन मोटर हम होता है, इसकी जो रोटरी स्विच होती है, इसमें हाई मीडियम लो तीनों के लिए दिया होता है। और जो इसमें होता है पंप मोटर, स्विंग मोटर में, तो केवल ऑन और ऑफ के लिए दिया गया होता है। तो चलिए हम इसकी वायरिंग करते हैं। जो हाई मीडियम लो दिया गया होता है, तो जो हमारा सिंगल स्पीड का कूलर होता है, तो उसमें केवल एक ही होता है जो हाई या रनिंग किसी भी कर सकते हैं, एक ही स्पीड पर चलता है। तो हम रनिंग से वायर को लेके जाएंगे, तो किसी में एक पॉइंट कनेक्ट कर दिया। तो हम इसको क्या करेंगे, आपस में शॉर्ट कर देंगे। एक पॉइंट यहाँ से कनेक्ट कर देंगे, और एक पॉइंट यहाँ से कनेक्ट कर देंगे। इस प्रकार हम इसको शॉर्ट करके एक ही पॉइंट में कनेक्ट कर सकते हैं। तीनों जगह पर ऑन रहेगा। चाहे तो एक जगह से हटा सकते हैं, कि किसी एक जगह से ऑफ हो सकता है, तो हम ऐसे ही कर सकते हैं यहाँ से। अब जो हमारा बचा है पंप मोटर जैसे, अब हमारा बच गया एक पॉइंट इसका, तो हम इसे ऑन वाले पॉइंट में टच कर देंगे। दोनों दो जगह से ऑन होगा, और एक जगह जो है कुछ नहीं लगा, तो यहाँ से ऑफ हो जाएगा अगर इस जगह पर रोटरी स्विच हमारी आई, तो अगर हम रोटेट करते हैं। तो अब हमारा बच गया स्विंग मोटर का भी ऐसे ही सेम पॉइंट कर देंगे, इसमें ऑन वाले पॉइंट में कनेक्ट कर देंगे। अब हमारा जो बच गया ऑन वाला, तो इसको हम चाहे तो ऐसे भी यहाँ भी लेकर आ सकते हैं, इस तरीके से यहाँ से ऐसे कनेक्ट कर सकते हैं वायर को। इस तरीके से हमारी ये सिंगल स्पीड रूम कूलर की वायरिंग कंप्लीट होती है। सबसे पहले हम न्यूट्रल की वायरिंग करेंगे। न्यूट्रल को हम कॉमन में देंगे फैन मोटर के, इसके बाद पंप मोटर के एक पॉइंट में, इसके बाद स्विंग मोटर के एक पॉइंट में देंगे। उसके बाद सेम ही हमारा फेज है, इंडिकेटर में डायरेक्ट जाएगा, उसके बाद स्विच पिछले पॉइंटों में। फिर फेज की वायरिंग करेंगे, फैन मोटर के एक पॉइंट में दे देंगे जहाँ पी लिखा होगा, इसका पंप मोटर में दे देंगे, इसका स्विंग मोटर में। जो हमारे बच गए, इसमें हाई मीडियम लो तीनों के लिए होता है। तो हमारे पास एक ही स्पीड का है, तो हम किसी एक में कनेक्ट करके उसकी वायर को लिपिंग कर देंगे इस तरीके से। ये हो गया। और हमारा पंप मोटर का एक जिसमें ऑन लिखा होगा वहाँ कनेक्ट कर देंगे, जैसे कि देख सकते हैं इसमें लिखा है,
ये हमारा स्विंग मोटर लिखा है, इसमें ऑफ लिखा है, कई जगह ऑन लिखा है। तो जहाँ ऑन होगा उसके हम वायर को हम कनेक्ट कर देंगे इस प्रकार से, यहाँ से ऐसे, जैसे देख रहे हैं दूसरी साइड से, यहाँ से इस पर कनेक्ट कर देंगे। ये जो हमारा कैपेसिटर लगा है इसको रनिंग कैपेसिटर बोलते हैं। हमारी सिंगल स्पीड की हमारे वायरिंग कंप्लीट कर ली है, सिंगल स्पीड रूम कूलर की। हम करेंगे डबल स्पीड रूम कूलर की वायरिंग कैसे करते हैं। तो चलिए हम डबल स्पीड रूम कूलर की वायरिंग करते हैं। तो सेम इसी प्रकार इसमें भी होगा। पहले हम न्यूट्रल के लिए वायर को कनेक्ट करेंगे। तो चलिए हम न्यूट्रल का वायर लेते हैं इंडिकेटर एक पॉइंट में, इसके बाद फैन मोटर के एक पॉइंट में जो हमारा कॉमन है, इसका पंप मोटर के सेम एक पॉइंट में लेके जाएंगे वायर को, और उसके बाद स्विंग मोटर में लेके जाएंगे। ये हमारे न्यूट्रल की वायर लगभग कंप्लीट हो चुकी है। और जो EH लिखा है ये हाई और लो के लिए है, जैसे हमने यहाँ लिख दिया पहले से है। ये फैन मोटर में हमने दिया हाई मीडियम लो के लिए दिया गया है रोटरी स्विच में। और पंप मोटर जैसे आपको पता है ऑन ऑफ के लिए दिया गया होता है पंप और स्विंग मोटर में। तो हमारी न्यूट्रल की वायर लगभग कंप्लीट हो चुकी है। और जो हमारा कैपेसिटर है इसमें हम कनेक्ट करेंगे दोनों वायर को एक तरीके से ऐसे ऐसे। अंदर कहाँ कनेक्शन होगा थर्ड वाले बताएंगे, 3 स्पीड कूलर में कहाँ कनेक्ट होता है ये रनिंग स्टार्टिंग में। तो हम करेंगे अब फेज की वायरिंग। ये हमारा फेज है, इंडिकेटर एक भी डायरेक्ट एक पॉइंट में गया है। इसके बाद हमने पावर स्विच के निचले वाले पॉइंट में चला गया है ये। इसका फेज रोटरी स्विच के एक एक पॉइंट में तीनों चला गया है, एक यहाँ पंप मोटर के एक पॉइंट में और ये स्विंग मोटर जहाँ फेज लिखा होगा या ऑन ऑफ लिखा होगा। तो हमारा लगभग कंप्लीट हो चुका है। जब हमारा हाई और लो क्लियर रह गया है, जैसे पॉइंट रखे हैं, तो हम हाई वाला वायर लेके जाएंगे, हाई वाले टर्मिनल में कनेक्ट कर देंगे जहाँ एच लिखा होगा, और लो वाला पॉइंट को लेके जाएंगे तो यहाँ कनेक्ट कर देंगे। अब चाहे तो इसको दोनों को ऐसे शॉर्ट कर सकते हैं, दोनों एक स्पीड पर चलें। ये हमारा मेन फेज के लिए है। और हमारा बच गया पंप मोटर का एक जो पॉइंट बच गया है हम यहाँ कनेक्ट कर देंगे जहाँ ऑन लिखा होगा। और सेम इसी प्रकार स्विंग मोटर का एक पॉइंट जहाँ ऑन लिखा हुआ कनेक्ट कर देंगे। अब चाहे तो इसको इस प्रकार से कर सकते हैं, नहीं तो ऑलरेडी अंदर से ही वायर कनेक्ट होते हैं इस तरीके से, अंदर से कनेक्ट होते हैं ऐसे। तो ये दोनों जगह पर ऑन होंगे, जहाँ ऑफ लिखा होगा वहाँ ऑफ होंगे इस तरीके से। और ये जो कैपेसिटर का 2 वायर है रनिंग स्टार्टिंग का, ये किस प्रकार कनेक्ट होते हैं अंदर में हम दिखाएंगे थर्ड वाले पॉइंट में, या थर्ड जो 3 स्पीड का कूलर होता है उसमें हम बताएंगे। तो हमारे सिंगल स्पीड जो कूलर है उसकी वायरिंग कंप्लीट हो चुकी है। सॉरी यहाँ पर गलत हो गया क्योंकि यहाँ से हमको वायर लेके जाना है, ना कि यहाँ से। ये डायरेक्ट हो जाएगा, यहाँ से लेके गए हैं तो हमको यहाँ से कनेक्ट करना, फिर इसके बाद यहाँ से लेके जाना है वायर को। यहाँ से जाएगा इस प्रकार से। यहाँ से अगर गया तो गलत नहीं हुआ, लेकिन ये डायरेक्ट चलेगा, स्विच की जरूरत नहीं पड़ेगी पावर स्विच ऑन ऑफ करने के लिए। हम यहाँ से कनेक्ट करेंगे, ये सब फर्स्ट वाले सिंगल स्पीड के रूम कूलर में किया था। हमारा अब जब हम करें मेन जो हमारा 3 स्पीड रूम कूलर की वायरिंग है, इसी ये 3 स्पीड रूम कूलर की वायरिंग करेंगे हम। अभी जो मार्केट में चल 90% यूज इसी का होता है। तो सबसे पहले हम न्यूट्रल की वायरिंग करेंगे। न्यूट्रल जैसे पता ही है, न्यूट्रल इंडिकेटर के एक पॉइंट में, फिर यहाँ से फैन मोटर के एक पॉइंट में कॉमन के लिए, और इसके बाद हम पंप मोटर में लेके जाएंगे, यह पॉइंट यहाँ कनेक्ट कर देंगे। तो इसके बाद स्विंग मोटर में लेके चले जाएंगे, पॉइंट यहाँ करेंगे। सेम इसी प्रकार की वायरिंग होती है। वायरिंग बहुत मुश्किल नहीं है, आसानी है। और जो हमारा कैपेसिटर बच गया है इसको दोनों पॉइंट रनिंग और स्टार्टिंग को यहाँ से ले जाएगा, ऐसे कनेक्ट कर देंगे। इसके बाद एक्सप्लेन करेंगे इसके बाद एक्सप्लेन करेंगे इस वाले डायग्राम से कि कैसे रनिंग और स्टार्टिंग कहाँ लगता है। कूलर आप खरीद रहे हैं तो ये पहले से कैपेसिटर लगा होता है, आपको केवल इसकी वायरिंग करनी होती है। तो चलिए हम इसको न्यूट्रल की वायरिंग हमारी कंप्लीट हो चुकी है। जो HLM लिखा होता है हाई लो और मीडियम की लिखा है, जैसे आपको पता है यहाँ। ये फैन मोटर जो होता है स्पीड होता है 3 स्पीड की, हाई मीडियम लो के लिए। तो हम करेंगे फेज की वायरिंग। फिर हम इंडिकेटर में डायरेक्ट देंगे, इसके बाद स्विच के पिछले पॉइंट में दे देंगे। इसके बाद ऊपर स्विच के ऊपर वाले पॉइंट से हम लेके जाएंगे यहाँ फैन मोटर के पॉइंट में जहाँ P लिखा होगा फेज के लिए। इसके बाद यहीं से एक पॉइंट लेंगे पंप मोटर में, और उसके बाद स्विंग मोटर में ऐसे सेम इसी तरह कनेक्शन कर देंगे, हो जाएगा। अब हमारा जो पंप फैन मोटर का हाई मीडियम लो बच गया है, तो तीनों एक एक पॉइंट को कनेक्ट कर देंगे, जैसे हमने यहाँ लिखा है रोटरी स्विच में। हाई का हाई में, लो को लो में, और मीडियम को मीडियम में कनेक्ट कर देंगे। और जैसे कि हम पंप मोटर का पहले से बता रहे हैं, जो ऑन वाले पॉइंट में जहाँ लिखा होगा वहाँ कनेक्ट कर देंगे। और स्विंग मोटर का सेम ही ऐसे कनेक्शन करेंगे ऑन वाले टर्मिनल में, जो बचा है हमारा ऑन का टर्मिनल है। तो अब जो हमारा ऑफ रह गया है इसमें कुछ नहीं करेंगे, यहाँ से ऑफ होगा 2 जगह से, 2 जगह से ऑन होगा, पंप मोटर और स्विंग मोटर। तो हमारी फैन ये हमारी 3 स्पीड रूम कूलर की वायरिंग कंप्लीट हो चुकी है। तो हम इसका समझाएंगे कैपेसिटर कहाँ लगता है।
जब इसकी हम वाइंडिंग पढ़ेंगे कैपेसिटर की और फैन मोटर की, तो इसमें हमारे पास 2 रनिंग होते हैं, 2 स्टार्टिंग, एक लो एक मीडियम के लिए तो होता है। तो एक रनिंग और एक स्टार्टिंग मिलके कॉमन के लिए हम बना लेते हैं, जैसे कि देख रहे हैं आप। और जो हमारा बच गया है स्टार्टिंग का एक पॉइंट, तो कैपेसिटर जो बच गया, एक रनिंग का स्टार्टिंग बच जाता है, तो रनिंग वाले पॉइंट में कनेक्ट कर देंगे और दूसरा वाला वायर स्टार्टिंग में। जो रनिंग का वायर होता है वही हमारे हाई के लिए होता है, और लो मीडियम में कुछ नहीं करते, जो पहले से ही अलग किया जाता है वो। अब मार्केट में सबसे अधिक यूज इसी का होता है, 3 स्पीड रूम कूलर की। जो हमारे ये जो सारे लगे हैं इसको रोटरी स्विच बोलते हैं। तो हम इसकी वायरिंग करेंगे, तो चलिए हम इसकी वायरिंग दिखाते हैं आपको। ये देख सकते हैं हम सेम इसी डायग्राम से हम 3 स्पीड रूम कूलर की वायरिंग करेंगे। इसमें जो हमारे सारे वायर निकले हुए हैं पहले से ही देख सकते हैं हम। इसको हम अलग अलग करके दिखाते हैं कि कौन सी किस्म है, और टेस्ट करके भी दिखाते हैं आपको। इस वीडियो में आपको पूरी तरह से समझ में आ गया प्रैक्टिकल कैसे करते हैं, इसकी वायरिंग कैसे करते हैं। तो चलिए हम इसकी वायरिंग करके दिखाते हैं आपको। ये हमारे वायर हैं सभी, तो हम बताते हैं कौन सा कैसा वायर है। ये जो हमारे मेन वायर है ये वाला, ये सप्लाई के लिए, जैसा कि आप देख सकते हैं ब्लैक और रेड। ब्लैक न्यूट्रल के लिए है और रेड फेज के लिए है। पहले वायर बताते हैं, इसका कनेक्शन करते हैं। ये जो हमारे 2 वायर ब्लैक हैं ये पंप मोटर के हैं। पंप मोटर देख सकते हैं कैसा दिखता है। और ये हमारे जो 2 वायर हैं ये स्विंग मोटर के हैं। स्विंग मोटर यहाँ लगा होता है हवा की डायरेक्शन चेंज करने के लिए, देख सकते हैं आप। ये जो हमारे 4 वायर हैं ये हमारे फैन मोटर के हैं। फैन मोटर देख सकते हैं जो पंखे घुमाने के लिए लगा होता है। और इधर चलते हैं, उधर से इसमें 4 वायर दिए गए हैं। एक न्यूट्रल के दिया गया है, और 3 जो दिए गए हैं हमारे वायर हैं हाई और मीडियम लो के लिए। इस हाई मीडियम लो चेक कैसे करते हैं, इसके 2-3 तरीके हैं। या तो हम एक एक वायर को चेक कर सकते हैं मेन सप्लाई से चेक करके, या फिर सीरीज बोर्ड से चेक कर सकते हैं, या फिर मल्टीमीटर से। तो हम एक एक वायर को चेक करके करेंगे। तो सबसे पहले जो हमारे 3 वायर जो हमारे हैं ये हो गया फैन मोटर का, और स्विंग मोटर का, और पंप मोटर का। तीनों को न्यूट्रल एक ही जगह हम कनेक्ट कर देंगे सेम इस प्रकार से। तीनों को एक जगह कनेक्ट कर देंगे, और मेन सप्लाई का जो न्यूट्रल है यहाँ पर तीनों के एक साथ कनेक्ट कर देंगे, और ये मेन सप्लाई के वायर मिला के 4। तो इसके कनेक्ट कर देंगे तो हमारी न्यूट्रल की वायरिंग कंप्लीट हो जाएगी। चलिए हम कनेक्ट करके दिखाते हैं। हाँ, हम इन चारों वायर को एक साथ कनेक्ट कर देंगे। दोनों हमारे जो एक फैन मोटर, एक स्विंग मोटर, एक पंप मोटर, ये तीनों का न्यूट्रल हमने ले लिया, और मेन सप्लाई का न्यूट्रल हमने ले लिया एक वायर को। तो हम इन चारों को आपस में कनेक्ट करके इस बार टेपिंग कर देंगे इसकी। चलिए हम कनेक्ट करके दिखाते हैं आपको, देख सकते हैं कंप्लीट हो चुकी है, देख सकते हैं। और हमारा जो फेज बच गया है तो हम इसको इन स्विचों में लगा के दिखाएंगे आपको, क्योंकि कूलर हमारा इस प्रकार से है। तो हम कनेक्शन करके दिखाएंगे आपको। ये हमारी न्यूट्रल की वायरिंग कंप्लीट हो चुकी है, इसको हम टेपिंग करके दिखाते हैं आपको। ये हमने न्यूट्रल की वायरिंग कंप्लीट कर ली है। अब न्यूट्रल टेप कर दिया, अब इसका हमारा कोई काम नहीं। अब हम करेंगे फेज की वायरिंग। ये जो हमारे लीड है ये हमने पावर बोर्ड में लगा दिया पहले से। तो हम इसको चेक करेंगे हमारे सारे जो मोटर हैं चलते हैं या नहीं चलते हैं। तो हम चेक करते हैं। सबसे पहले हम चेक करेंगे स्विंग मोटर को चलता है नहीं, तो हमारा फेज का मेन सप्लाई का वायर है। इस प्रकार जो आप करें तो सेफ्टी का अच्छे से ध्यान रखें। और हमारे स्विंग मोटर की एक वायर है, तो हम चेक करते हैं चलता नहीं चलता। देख सकते हैं ये घूम रहा है, मतलब ये स्विंग मोटर हमारा अच्छे से वर्क कर रहा है। अब हम करेंगे पंप मोटर की चेकिंग करेंगे। पंप मोटर के फेज का वायर ये है, हम यहाँ चेक करेंगे। देख सकते हैं आवाज़ कर रहा है, ये चल रहा है अच्छे से। हम तो कुछ नहीं करेंगे, रोटरी स्विच में जहाँ जो लिखा होगा वहीं कनेक्शन कर देंगे इसका। तो हम पहले से चेक कर रहे हैं। अब हमारे जो फैन वायर जो है फैन मोटर के 3 वायर बच गए हैं हाई मीडियम लो के लिए। एक एक वायर को हम चेक करेंगे, देख सकते हैं। एक ये हो गया, दूसरा वायर ये है, देख सकते हैं आप। जब हमने सारे वायरों की चेकिंग की थी तो हमने फैन मोटर के 2 ही वायरों की चेकिंग की थी, तीसरे का हमने नहीं किया है। तो हम डायरेक्ट कनेक्शन करेंगे अब सेम ही। तो जो हमारे ये जो मेन सप्लाई के लिए वायर है फेज वाला, तो जो हमारा ये पावर बटन है जिसे हमने पहले बताया था, इसमें हम कनेक्ट करेंगे। जो हमारा देख सकते हैं आप, तो पावर बटन में हमारे पास एक ही ये टर्मिनल है, और एक ख़राब हो चुका था, हम इसी में कनेक्ट करेंगे। तो चलिए हम इसमें कनेक्ट करके दिखाते हैं आपको इस वाले टर्मिनल में। ये जो हमारा फेज था, फेज वाला वायर मैंने पावर सॉकेट में कनेक्ट कर दिया, पावर स्विच में। देख सकते हैं पावर स्विच लिखा है। इसी से फेज के लिए सप्लाई तीनों में जाएगी, फैन मोटर में, पंप मोटर में, देख सकते स्विंग मोटर में और पंप मोटर में। और ये हमारे जो तीनों स्पीड के लिए फैन मोटर के हाई मीडियम लो के लिए यहाँ भी जाएगी। तो हम सबसे पहले इसको दूसरी साइड कर लेते हैं। तो हम फेज की वजह से हमने यहाँ से यहाँ लूपिंग कर दिया है।
देख सकते हैं आप इसमें, इस पॉइंट में ये हमारा है स्विंग मोटर का है। तो स्विंग मोटर का जो हमारा वायर है, एक जो वायर हमारा बच गया है रेड वायर फेस के, तो हम इसको यहाँ कनेक्ट कर देंगे इस वाले टर्मिनल में। उसके बाद जो हमारा जो है ये हमारा पंप मोटर है, पंप मोटर का जो एक वायर बचा है यहाँ कनेक्ट कर देंगे इस वाले पॉइंट में। लेकिन जो हमारा फेज़ का वायर है जो है, तो हमारे इसी यहाँ से पॉइंट है, यहाँ से आने के तो हम पहले फेज़ का वायर जो लूपिंग करेंगे, तो यहाँ से एक पॉइंट से यहाँ कनेक्ट करके दिखाते हैं आपको। ये देख सकते हैं हम जो फेज़ का वायर है यहाँ से हमने यहाँ ले के आया है, तो इस पॉइंट से हमने यहाँ कनेक्ट कर दिया है। अब जो हमारे यहाँ से पहले से कनेक्ट है वायर को, तो हमारा फेज़ की वायर कंप्लीट हो चुकी है, जो एक एक पॉइंट उन्होंने देना था फेज़ का। अब हम जो हमारा बचा हुआ एक पॉइंट है हमें कनेक्ट कर देंगे। जैसे हमारा जो ये हमारा है स्विंग मोटर का हमारा एक वायर है, तो हम यहाँ कनेक्ट करके दिखाते हैं आपको। उसके बाद हम पंप मोटर जो है, पंप मोटर के एक वायर इस वाले पॉइंट में कनेक्ट कर देंगे इस वाले टर्मिनल में। तो दोनों कनेक्ट करके दिखाते हैं। इसके बाद हम फैन मोटर की वायरिंग करेंगे इन तीनों में। चलिए तो हम सबसे पहले स्विंग मोटर की वायरिंग करते हैं। ये जो हमारा स्विंग मोटर के एक वायर बच गया था, हमने एक पॉइंट में कनेक्ट किया जो बच गया था। ये हमने फेज लिया डायरेक्ट, इससे स्विच में दिया जाता है नॉर्मली, यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ। इसके बाद जो हमारे पॉइंट बचा है स्विंग मोटर के, हमने यहाँ कनेक्ट कर दिया फेज के लिए, ऑन ऑफ करने के लिए। और एक हमारा जो ये बचा पंप मोटर, इसका है। अब जो हमारे 3 वायर बचे हैं, इन तीनों टर्मिनल में हम कनेक्ट कर देंगे। ये वायर को, इस वायर को हम निकाल देंगे, इस वाले वायर को हाई मीडियम लो के लिए, तो हम तीनों यहाँ कनेक्ट कर देंगे एक एक जगह में। ये जो देख सकते हैं दूसरी साइड आप, ये फैन हाई मीडियम लो के लिए लिखा है, तो हमें वो सेम उसी जगह कनेक्ट कर देंगे। तो हम कनेक्ट करके दिखाते हैं आपको। ये जो हमारे तीनों फैन मोटर के थे हाई मीडियम लो के लिए, तो हमने कनेक्ट कर दिया है। तो इस प्रकार हम इसको देख सकते हैं, पूरी वायरिंग हमने कंप्लीट कर ली है। ये हम न्यूट्रल का जो हमारे तीनों वायर थे, फैन मोटर, पंप मोटर का और स्विंग मोटर का, तीनों न्यूट्रल एक जगह कनेक्ट कर दिया हमने। इसको ऐसे छोड़ देंगे, इसको हम टेपिंग कर देंगे बाद में, और सेम इसी प्रकार इसको फिक्स कर देंगे। तो ये हमारा फिक्स हो जाएगा इसी तरीके से। तो हम इसको फिक्स करके दिखाएंगे, तो आप एक बार वायरिंग फिर से देख सकते हैं। कुछ करना नहीं है, जो जहाँ लिखा है उसी जगह से उसको लगा देना है उस वायर को, बस हो गया। तो इसको हम फिट करके एक बार डायग्राम में फिर ले चलेंगे आपको। डायग्राम फिर से देख सकते हैं हमने कैसे वायरिंग की है। सेम इसी प्रकार से वायरिंग करनी है। तो किसी टॉपिक और भी चाहिए वीडियो तो बना सकते हैं। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिएगा और पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।